हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ केयर में। आज हम बात करेंगे सूखी खांसी में सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाले सिरप कोरेक्स डीएस के बारे में। इसमें क्या क्या साल्ट पड़ा है, क्या इसके यूज हैं, कैसे इसका उपयोग करना है और क्या क्या इसके डोज हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। कोरेक्स डीएस में 2 साल्ट पड़े हैं: डेक्स्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोक्लोरोमाइड, क्लोरोफिनरामिन मिलियट। इसके कंपनी के बारे में बात करेंगे तो फिजार लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसकी एमआरपी के बारे में बात करेंगे तो 155 रुपये के पास आती है। ये 100 ml और 50 ml की फाइल में आती है। यह सिरप एल्कोहल फ्री है, कोडीन फ्री है। अगर आपको सर्दी हो गया है, आपके आंखों से पानी निकल रहा है, आपके गले में खराश है, बलगम जम गया हो, सूखी खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान है, तो आप इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। अब इसके डोज के बारे में बात करेंगे तो अगर आप एडल्ट हैं तो दिन में 4 बार 5 ml ले सकते हैं। अगर आपकी उम्र 6 से 12 साल है तो आप 2.5 ml दिन में 4 बार ले सकते हैं। अगर आपकी उम्र 2 साल से 6 साल है तो आप 1.4 ml दिन में 2 बार ले सकते हैं। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, ताकि हमारी हर वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।